हेल्दी और टेस्टी स्नैक की क्रेविंग हो रही है तो ये चिकपी पनीर कबाब ज़रूर ट्राई करना। पनीर का कॉम्बिनेशन ना सिर्फ प्रोटीन पैक्ड है, टेस्ट में भी अमेजिंग है। पहले चिकपीस को मैश करके उसमें पनीर, मसाले और कुछ बाइंडिंग इंग्रेडिएंट मिक्स करके इसे टिक्की फॉर्म में बनाएंगे और इसे गोल्डन ब्राउन होने तक तवे पर सेकेंगे। बस रेडी है हमारे डिलीशियस क्रिस्पी और प्रोटीन पैक्ड कबाब। अब इसे आप धनिया की चटनी के साथ सर्व। चटनी के लिए धनिया, पनीर, काली मिर्च का पाउडर, ग्रीन चिली, लेमन, गार्लिक क्लोव, थोड़ा सा वाटर डाल के चटनी बना लेंगे और इसे गर्मा गर्म टिक्की के साथ सर्व करेंगे। ट्रस्ट मी, इट इज़ डिलीशियस। ट्राई दिस रेसिपी।